सूचना लिखवा रहे हैं, रिपोर्ट बनवा रहे हैं, फोटोग्राफी कर रहे हैं जाकर। मुद्दा है कि ये जो दे रहे हैं ना एक एक जानवर के लिए एक ही दिन के लिए पर्याप्त दे रहे हैं। 5-5 केजी मान लो देने से क्या है? 5 केजी एक ही जानवर एक ही दिन में खा जाएगा। ये हम कह रहे हैं ये 50 किलो 10 को ना देना पड़ेगा। इसीलिए हम लोग जो कैलकुलेट किया है, जो है आपने जो एक्सरसाइज करो। आज सीबीओ से हम लोग दोनों मिला साथ में एक्सरसाइज करके और कल सुबह से हम लोग इसको अभियान चलाएंगे। जो आपने मंगा ही नहीं रहे, अब हजार का बहुत कम है भैया। आपने जो आप दिखाया है चावल मान लीजिए 13,000 कुंटल बांटा है लोगों के लिए। जानवर को एक्चुअली आदमी से जानवर बहुत ज़्यादा बुरा खाता है, और जानवर के लिए आपने 2,000 कुंटल बांटा है। 200 कुंटल। थोड़ा सा कुर्सी निकाल ले, कुर्सी ले आओ, कुर्सी लाओ। देखते